सब्सक्राइब कीजिए सरल घरेलू नुस्खे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरल घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, आजकल के बदलते मौसम में सर्दी जुकाम व खांसी का होना बहुत ही आम बात है, क्योंकि दोस्तों खान पान व जीवन शैली की लापरवाही हमारे इम्यून सिस्टम को कमज़ोर कर देती है, जिसके कारण हमें सर्दी जुकाम व खांसी हो जाती है। हमें सर्दी खांसी व जुकाम को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए दोस्तों। इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि सर्दी जुकाम व खांसी के बढ़ने से पहले हमें इस समस्या का समय रहते इलाज शुरू कर देना चाहिए। दोस्तों, वे लोग जिनके रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है, जैसे कि बूढ़े, हाई बीपी के मरीज, टीबी के मरीज, दमा, हार्ट, हेपेटाइटिस, बच्चे, एनीमिया से ग्रसित व्यक्ति, इसके अलावा कुपोषण से भी ग्रसित व्यक्तियों को जल्दी ही सर्दी जुकाम व खांसी हो जाती है। दोस्तों, सर्दी जुकाम व खांसी आमतौर पर सरद गर्म ठंडे पदार्थों का ज्यादा सेवन करने से, ठंडे से गर्म व गर्म से ठंडी जगह जाने पर, बारिश में भीगने आदि कारणों से हमें इस समस्या का सामना करना पड़ जाता है। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको सर्दी जुकाम व खांसी से बचने का घरेलू इलाज बता देता हूँ। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए 1 गिलास दूध। जी हाँ दोस्तों, 1 गिलास आपको दूध चाहिए। अब आपको दोस्तों इस दूध में मिला लेना है 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर। जी हाँ दोस्तों, काली मिर्च का यानी कि दोस्तों गोल मिर्च का आपको 1 चुटकी पाउडर इसमें मिला लेना है। तो दोस्तों ये मैं गोल मिर्च का 1 चुटकी पाउडर इसमें मिला लेता हूँ। दोस्तों ऐसे आपको 1 चुटकी गोल मिर्च का पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर इसमें मिला लेना है। अब दोस्तों आपको इसमें मिला लेना है लौंग का पाउडर। जी हाँ दोस्तों, लौंग को आप बारीक पीस लीजिए और उसका चूर्ण बना करके, उसका पाउडर बना करके आप 1 चुटकी पाउडर लौंग का भी आप ऐसे डाल दीजिए। इस तरीके से दोस्तों आप इसमें ऐसे डाल दीजिए। अब दोस्तों आपको इसमें मिला लेना है बड़ी इलायची का पाउडर। जी हाँ दोस्तों, बड़ी इलायची, ध्यान रखिएगा दोस्तों, बड़ी इलायची का आपको पाउडर बना लेना है और 1 चुटकी बड़ी इलायची का पाउडर भी आपको इसमें डाल लेना है। इस तरीके से दोस्तों आप बड़ी इलायची का पाउडर भी इसमें डाल लीजिए। दोस्तों इस नुस्खे में प्रयोग की जाने वाली अगर कोई भी सामग्री आपको समझ में नहीं आ रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। अब दोस्तों आपको इसमें मिला लेना है सौंठ का पाउडर। जी हाँ दोस्तों, सौंठ, ध्यान रखिएगा दोस्तों, सौंठ का पाउडर आपको 1 चुटकी ही इसमें मिला लेना है। तो दोस्तों ये मैं 1 चुटकी सौंठ पाउडर भी इसमें मिला लेता हूँ। अब दोस्तों आपको इसमें मिला लेना है 1 चुटकी हल्दी पाउडर। जी हाँ दोस्तों, 1 चुटकी आप हल्दी पाउडर भी इसमें ऐसे मिला लीजिए। इस तरीके से दोस्तों आपको 1 चुटकी हल्दी पाउडर भी इसमें मिला लेना है। इसके बाद दोस्तों अब आपको इस दूध को उबाल लेना है। जी हाँ दोस्तों, इन सारी सामग्रियों को मिलाने के बाद आप दूध को उबाल लीजिए। दोस्तों दूध को उबालने के बाद आपको इसका सेवन करना है। अगर दोस्तों आप इसमें स्वाद के अनुसार मिश्री भी डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको इसका सेवन करना है। इसके सेवन से सर्दी जुकाम खांसी की समस्या से आपको तुरंत ही आराम मिल जाएगा। दोस्तों इस नुस्खे का प्रयोग आप सुबह और शाम कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही कारगर नुस्खा है। अगर आपको सर्दी जुकाम या खांसी हो गई है तो आप इस नुस्खे का प्रयोग करिए, आपको इस समस्या से बहुत ही जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको इस नुस्खे से जुड़ी कोई और जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का तुरंत ही जवाब दूंगा। चलिए दोस्तों अब मैं आपको आज की टिप्स भी बता देता हूँ। सुबह के वक्त बिस्तर से उठकर नंगे पैर ना चलें, ठंडे से गर्म व गर्म से ठंडे स्थान पर ना जाएं, ठंडे पदार्थ का सेवन ना करें जैसे आइसक्रीम, दही, चावल, ठंडा पानी, फ्रिज में रखी चीजें, ज्यादा मीठा आदि। पानी घूंट घूंट करके पिएं, इससे कफ नहीं बढ़ेगा। जुकाम व फ्लू का इन्फेक्शन होने पर घर में कपूर और गुगल जलाएं, इसके धुएं से घर का वातावरण शुद्ध होता है और बैक्टीरिया भी मर जाते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ाना ऐसे ही नए नए घरेलू नुस्खे लेकर के आता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलता हूँ मैं आपसे कल एक और नए घरेलू नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।